हेलो फ्रेंड्स पुणी एक नुआ वीडियो ब्लॉग को आपको स्वागत। तो आज वीडियो रे कौन है मु जो बगीचार जो आलू रोई थी तो सेटा बर्तमान एटा हो जाइए। तो चलतु आज से खोलिबा आमती कौन हो भिडियो मुझे आज आपको देखी। तो चलतु वीडियो को आरंभ करवा। तो आलू मोर हो जाइए देखु सब गछ। तो ये चलतु गोटे गोटे सब आलू खोलिबा। तब देख खोलुची तो ये देखो आलू बाहर। तो सब गच 3-4टा बाहरी जाऊँगी। जो गचटा टी मैंने अधिका बड़ रोचे से गचर पूरा 5-6टा भी बाहर। आलू को भल भाव खोलिए कहीं जब कोदाली आड़े साड़े बाजिज ना आलू पूरा नष्ट हो। तो आलू को देखी चाहिए खोलाखोली करवा। एठी मु आधा किलो आलू रोई थी देखु केते गुड़े हो गला पूरा अधा तसला पूरा हो। आठी आको सब तो बड़ आलू लगी आ तो खोलिबा। तो मोर वीडियो जब आपको भल लगे तो वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करूँ एमती एक नुआ नुआ वीडियो देखा। तो रोची जय जगन्नाथ।